ये है आपका रोलैंड XPS30 कीबोर्ड। और देखो इसमें कितना डस्ट जा चुका है, जिसको हम अभी क्लीन कर रहे हैं। वन बाय वन आप कीबोर्ड के खोल सकते हो। और वीडियो भी बनाओ, अपनी फोटो भी बनाओ। वीडियो भी बन रहा है। इस तरह से आप ठीक कर सकते हैं। देखिए कितना कचरा है इसमें। अपनी फोटो भी तो बनाओ मिस्त्री की। और ये मास्टर लगे हुए हैं रिपेयर करने के लिए। ये बहुत ही कॉस्टली होता है दोस्तों, इसको बड़े ध्यान से करना पड़ता है, वरना अगर आपका एक भी मिस हुआ पार्ट तो सिस्टम खराब हो जाएगा आपका सीधा नई दिल्ली जाएगा ये। इसलिए इसको ध्यान से करना पड़ता है। ठीक है, ये अपनी लुक लाइक कंप्यूटर की तरह ही होते हैं, बट ये सेंसिटिव होते हैं बहुत। इसमें पेट्रोल का यूज़ कभी ना करें दोस्तों। अगर आपने पेट्रोल यूज़ किया तो आपका रबड़ मेल्ट होगा और ये ख़राब हो जाएगा। ये बात तो अभी कर रहे हैं। ये हमने पूरा डिसेंबल कर रखा है, देख सकते हैं। ये मास्टर चलाता है इसको। पूरा डिसेंबल कर दिया है।